प्रणाम भोजपुरिया जहान। प्लेनेट भोजपुरी में राउर स्वागत बा। भोजपुरी दुनिया से जुड़ल सब खबर सबसे पहले पावे खातिर चैनल के सब्सक्राइब करी जा और घंटी के बटन दबाई जा लोग। अच्छा आदित्य जी, पर्सनालिटी के हिसाब से तो बड़ा नो डाउट इंडस्ट्री में बा हंगामा बा, तो बताइए ई पर्सनालिटी पर आज तक कोई फिदा भइल बा कि ना भोजपुरी के हीरोइन, या पर्सनल लाइफ में कोई लगल कि ना यही जीवन साथी यही सब कुछ? देखिए रहुआ बात पर्सनालिटी अगर तनी तो पर्सनालिटी उतना मायने ना रखेला। अब का भइल कि हमारे नाम के बाद में मोहन जोड़ दिले हमारे बाबूजी, तब एक असर तो तनी मनी होई। और जे बात भइल गोपिया बहुत लोग हुई। अब जे बात भइल प्यार के, तो हमारे पहला और आखिरी प्यार माई बाबूजी के बाद हमार फिल्म है, हमार करियर है, जरा हम काफ़ी कुछ छोड़नी, काफ़ी कुछ देखनी लाइफ में स्ट्रगल। जब आईनी तो कुछ और लाडला रही, आइला के बाद ना सक्सेस नहीं मिलने के बाद से काफ़ी सारी चीज़ें आपसे रुष्ट हो जाती हैं। काफ़ी सारी चीज़ें कहते हैं ना कि सक्सेस पाने के लिए बहुत कुछ खोना पड़ता है। तो ये मेरा वो प्यार है, इसके लिए मैंने बहुत कुछ खोया है, मैंने खुद को खोया है, तब जाके इस मुकाम पे हूँ और आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों के आशीर्वाद प्यार से, महादेव के आशीर्वाद से। तो मेरा सबसे पहला और मेरा आखिरी प्यार यही है, फिल्म, मेरा करियर। और बाकी जो बातें हैं वो तो बस उतार चढ़ावे होते रहता है, आते रहता है। जब लाइफ है तो बहुत सारी चीज़ें आएंगी, बहुत सारी चीज़ें जाएंगी, और हम चलते जाएंगे। जब कारवां शुरू किए हैं तो कितने लोग जुड़ेंगे, कितने लोग जाएंगे, वो उनके ऊपर है। जो जुड़े हुए हैं वो जुड़ना चाहें, जो छूट रहे हैं वो छूटना चाहें। प्लेनेट भोजपुरी और तमाम दर्शकन समय की गुजारिश बा कि अगर ज़िंदगी में किसी लक्ष्य को सोचते हैं तो बस आगे पीछे कुछ मत सोचिए, हर हर महादेव करके जुट जाइए, बस उसे पूरा कीजिए। और फाइनली हर हर महादेव सब किसी को, ढेर सारा प्यार। प्लेनेट भोजपुरी।